कॉमन प्रॉब्लम है जो खासकर मर्दों के साथ ज़्यादा होता है और ख़वातीन भी उसका शिकार होती हैं, वो होती है खर्राटे लेना, स्नोरिंग जो करते हैं, नींद डिस्टर्ब होती है। उसका बड़ा ही आसान सा हल है कि दालचीनी का आपने कहवा बनाना है, 1 कप पानी गर्म करना है, उसमें 1 टुकड़ा दालचीनी का डाल दीजिए या आधा चाय का चमचा दालचीनी का मिला के उसको जोशा लीजिए। कहवा तैयार हो जाएगा। रात सोने से पहले तकरीबन आधे घंटे पहले आप उसको पी लीजिए। 3-4 दिन में जो है आपका जो भी खर्राटे लेता है वो ठीक हो जाएगा इंशाल्लाह ताला। लेकिन आप इसको 10-15 दिन करते रहिए और ऑन एंड ऑफ करते रहें तो फिर दोबारा ये प्रॉब्लम नहीं आती है।